चार लोगों में बात करते हुए घबराते हैं, कहीं किसी से बात करते हैं तो कॉन्फिडेंस नहीं आता है ना, कहीं ग्रुप डिस्कशन हो रहा होता है तो कुछ समझ नहीं आता, तो उस जगह से जाने के बारे में सोचते हैं, उन लोगों से अलग होने का सोचते हैं। किसी से बात तो कर रहे हैं, आप सुनाई तो दे रहा है बट समझ में नहीं आ रहा, या आप बार बार उनसे पूछते हैं कि आपने क्या कहा, और कई बार उनकी बातों को इग्नोर कर जाते हैं क्योंकि सुनाई देता नहीं है तो उनकी बातों का जवाब नहीं दे पाते। ऐसा आपके साथ भी तो नहीं हो रहा? अगर ऐसा हो रहा है तो ये सिम्टम्स होते हैं हियरिंग लॉस के। हियरिंग लॉस क्या होता है? जब स्टार्टिंग स्टेज में कुछ हमें कम सुनाई देने लगता है, कहीं पे आवाज़ तो सुनाई देती है लेकिन समझ में नहीं आता, उसकी वजह से हमारा सोशलाइजेशन थोड़ा कम होने लगता है। तो हम चार लोगों में जब बाहर कहीं जाते हैं, बात करने जाते हैं, तो हम थोड़ा सा कम बोलते हैं क्योंकि हमें पूरी बातें सुनाई नहीं देती, और सुनाई नहीं देती तो हम उन बातों का जवाब कैसे देंगे। परेशान मत होइए, एक छोटा सा हियरिंग टेस्ट करवाइए। अगर कुछ ऐसा होता है कि कुछ हियरिंग लॉस है तो टाइम पे उसका पता करके हम उसका ट्रीटमेंट करवा सकते हैं, है ना। तो अगर आपको भी ऐसा लगता है कि कम सुनाई देता है, या आप टीवी की आवाज़ थोड़ी ऊंची करते हैं, या आप बात करते टाइम बहुत प्रेशर देके माइंड पे जैसे कि कुछ रह तो नहीं जाएगा, या आप बार बार उनसे रिपीट के लिए बोलते हैं सामने वाले से कि क्या कहा, आज ही अपना हियरिंग टेस्ट बुक करिए सार स्पीच एंड हियरिंग क्लिनिक पे, और अच्छे ऑडियोलॉजिस्ट से अपना हियरिंग टेस्ट करवाइए और उनसे कंसल्ट करिए।